क्या आपको पता है कि आखिर रेलवे ट्रैक्स के ऊपर पत्थर क्यों बिछे होते हैं? क्या आप ये बात जानते हैं कि रेलवे ट्रैक्स के ऊपर पत्थर बहुत से कारणों की वजह से बिछे होते हैं? क्या आपको पता है कि जब ट्रेन की पटरियां बिछाई जाती हैं तो उसमें 3 चीजें मुख्य होती हैं। पहला होता है पटरी, दूसरा स्लीपर और तीसरा ये पत्थर। पत्थर सिर्फ इसलिए बिछाए जाते हैं क्योंकि जब ट्रेन ट्रैक पर चलती है तो बहुत सारा कंपन पैदा होता है। इस कारण से स्लीपर पे लगी पटरियों की फैलने की संभावना बहुत बढ़ जाती है। इन पटरियों को फैलने से बचाने के लिए इनमें पत्थर भर दिए जाते हैं। इसका एक मुख्य कारण यह भी होता है कि जब ट्रेन ट्रैक पर चलती है तो उसका सारा भार स्लीपर पे आ जाता है, लेकिन जब पत्थर ट्रैक पर पड़े होते हैं तो उसका सारा भार इन्हीं पत्थरों में चला जाता है। आपको हमारी यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। ऐसे ही रोचक तथ्यों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।